जय श्री राम सभी मेरे भाइयों को। जिस तरह से गर्मी पड़ रही है और खेतों में अनाज खत्म हो चुका है और किसी भी तरह की घास फूस कुछ भी नहीं बची है, तो जितने पशु पक्षी है उनके लिए दाने की जरूरत पड़ती है, भूखे मरते हैं। तो हम यहाँ से उनके लिए बीज लेके जाएंगे ताकि वो गर्मी में अपना पेट भर सके। तो चलो चलते हैं। ठीक है, बोल डाल रहे हैं, दाना पानी कमर पड़ रहे हैं। काफी अच्छी बात। ओके, कंप्लीट हो चुका है, अब जाते हैं। मंदिर में डाल रहे हैं दाना पानी।